آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. وقال عز من قائل سبحانه وتعالى: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ کے جو بہت پیارے اور خوبصورت نام ہیں، ان میں سب سے پہلا نام لفظ اللہ جل جلالہ وعظم شانہ وعم نوالہ، یہی ہے جس کے بارے میں ہم نے کل کچھ باتیں پڑھی تھیں. وہ ہستی جو عبادت کے لائق ہے، وہ ہستی جس سے ٹوٹ کے محبت کی جائے، وہ ہستی جس کی عظمت اور قدرت میں سوچ کے انسان حیران اور ششدر رہ جائے، وہ ہستی جس کے سامنے پیشانیاں ٹیکی جائیں اور سجدے کیے جائیں، اسے اللہ یا الالہ کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک بہت ہی عظیم اور خوبصورت نام الرب ہے، رب. سبحان اللہ. قرآن مجید میں تقریباً 900 مقامات پہ اللہ تعالیٰ کا یہ نام آیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ مزہ تب آتا ہے جب ایک ایک مقام پہ جہاں جہاں یہ نام آیا ہے، اصل منہج بنتا ہے قرآن مجید میں، اس آیت کو پڑھا جائے اور پھر غور کیا جائے کہ یہاں رب کس معنی میں آیا. تو اس کے لیے تو ظاہر ہے ایک، اس لیے سلف صالحین کہتے تھے کہ اللہ کے ناموں اور اللہ کی صفتوں کی معرفت میں انسان اپنی پوری زندگی بھی لگاتے تو یہ تھوڑی ہے. الرب کے اندر سب سے پہلا معنی پایا جاتا ہے کسی چیز کو پیدا کرنا، دوسرا معنی پایا جاتا ہے اس کو بتدریج آہستہ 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 کمال تک لے جانا، پیدا کرنا، آہستہ آہستہ پھر اس چیز کو کمال تک لے جانا، اینڈ تک لے جانا. تیسری چیز، ہر مرحلے پر جو جو اس کی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا. اور چوتھا معنی رب کے اندر یہ پائے جاتے ہیں کہ اس کی ہر طرح کی ضروریات کا خیال رکھنا، مادی بھی روحانی بھی. تو یہ چار چیزیں، اور رب وہ ہستی پیدا کرنا نمبر ٹو، اور آہستہ آہستہ اس چیز کو کمال تک لے جانا، ہر مرحلے میں جو ضرورت ہے اس کی ضرورت کو پورا کرنا، اور چوتھی چیز صرف روحانی جسمانی ہی نہیں، اس کی روحانی ضروریات کو بھی پورا کرنا. یہ چار چیزیں جس ہستی میں جمع ہوتی ہیں اسے الرب سبحانہ وتعالی کہتے ہیں. قرآن مجید میں رب کا لفظ بہت ساری چیزوں کے ساتھ استعمال کیا گیا، اور کثرت سے یہ بھی استعمال کیا گیا رب العالمین، وہ تمام جہانوں کا رب ہے. اور العالم کی تعریف علماء نے یہ کی ہے، کل ما سوى اللہ، ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ ہے وہ ایک عالم ہے. ایک ہوتا ہے عالم جاننے والا، ایک ہوتا ہے عالم جہان جس کو ہم کہتے ہیں. چونٹی کا ایک عالم ہے، ایک پوری دنیا ہے اس کی، ہاتھی کی ایک اپنی پوری دنیا ہے، سمندری مخلوقات ایک پورا عالم ہے،
उसमें से फिर हर जो स्पीशीज है उनका अपना एक आलम और अपना एक जहान है। तो अल्लाह के अलावा जो चीज है वो अल आलमीन में दाखिल है, और अल्लाह के अलावा इतने कुछ अल्लाह ताला की जितनी मखलूकात हैं वो सब की सब अल आलमीन है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उसने उन तमाम चीजों को पैदा भी किया है, पैदा करने के बाद उनकी जो अल्लाह ने एक मंजिल मुतय्यन की थी वहां परफेक्शन और कमाल तक और पीक तक उनको पहुंचाया भी है, और हर मरहले के अंदर जो उनकी ज़रूरत थी उनको पूरा भी किया है। और उनमें से वो मखलूकात जिनकी रूहानी ज़ुरियात भी थी उनकी रूहानी ज़ुरियात को भी अल्लाह ताला ने पैदा किया है, उसके भी इंतज़ाम किए हैं। ये इसके अंदर माना बहुत अहम है कि रब वो है जो दोनों जरूरियात को पूरा करता है, जिस्मानी भी और रूहानी। जिन मखलूकात की रूहानी जरूरियात हैं, जिनकी नहीं है नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक मकाम पे यह भी कहा कि रब्बुस समावाती वल अर्ज़ वमा बैनहुमा, वो आसमानों का रब है, वो जमीन का रब है, वो आसमानों जमीन में हर चीज जो भी मौजूद है वो उन सब का रब है। आसमानों को पैदा करना, उसको रॉ मटेरियल बनाना, उसको अपनी फाइनल शेप के अंदर लेके जाना, हर मरहले के अंदर उसकी जरूरत को पूरा करना, यह भी रब ही का काम है। जमीनों का रॉ मटेरियल बनाना, फिर इसको एंड तक लेके जाना, पीक तक लेके जाना, जो इसकी फाइनल शक्ल बनती है, हर मरहले में इसकी जरूरत पूरा करना, यह भी रब का काम है। चींटी के वजूद को बनाना, फिर उसकी जितनी जरूरियात हैं उसको पूरा करना, यह रब का काम है। समंदर के अंदर मौजूद वो मछलियां जो इनको एक दिन के अंदर टनों टन के हिसाब से गोश्त की जरूरत होती है, उनको पैदा करना, उनके तैरने के इंतजाम करना, उनको बतदरीज स्टेज वाइज पीक तक लेके जाना, हर हर मरहले में उसकी जरूरत पूरा करना। रब समावाती वल अर्ज़ी, वो आसमानों का भी रब है, वो जमीन का भी रब है, आसमानों जमीन में जो चीज भी है वो उन सब का रब है। एक मकाम पे अल्लाह ताला ने कहा फिल अगैर अल्लाह अबगी रब्बा व हुवा रब्बु कुल्ली शै, क्या मैं अल्लाह को छोड़ के कोई और रब ढूंढूं, वो तो हर चीज का रब है, हर हर चीज का रब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में अहलन व सहलन, दुआ के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खूबसूरत दुआएं किया करते थे, और उनमें से एक दुआ आप अलैहि सलातु वस्सलाम की यह भी थी, रब्ब कुल्ल शैइन व मलीका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता औज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि शैतानि व शिर्की व अन अख्तलिफ अला नफ्सी सूअन औ अजुरहु इला मुस्लिमी। ए अल्लाह, आज मेरी सुबह तेरे नाम से हुई है, तो हर चीज का रब भी है और हर चीज का बादशाह भी है। इसको अगर आप अपने ऊपर अप्लाई करें, वो सब जहानों का रब है, उसमें से एक छोटी सी मखलूक मैं और आप भी हैं, तो आपको इस लफ्ज की ज्यादा खूबसूरती से समझ आएगी। उसने जो हमारी तखलीक के लिए रॉ मटेरियल की जरूरत थी, इस कायनात के सफों में उसने बखेरा है, हमारे माँ बाप ने उसे इस्तेमाल किया है, उनसे फिर वो एक पानी की बूंद पैदा हुई है जिससे अल्लाह ने मुझे और आपको पैदा करना था, तो उसने इन सारी चीजों को भी पैदा किया, मेरी और आपकी जिंदगी को भी पैदा किया, उसने पैदा किया। पैदा करने के बाद आहिस्ता आहिस्ता तदरीज के साथ उसको जो उसने मंजिल रखी थी उस मंजिल तक पहुंचाया। कैसे मैं और आप पानी की एक बूंद थे, खून का एक लोथड़ा थे, तीन चार माह का हमल थे, नौ माह का माँ के पेट में मूवमेंट करता हुआ एक बच्चा थे, और कैसे फिर आहिस्ता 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 उसने हमारी कुव्वत समात को, कुव्वत बसारत को,
अक़ल को, फतानत को, ज़हानत को, सलाहियतों को, वजूद को, बॉडी को, स्ट्रक्चर को, इस सब को तदरीज के साथ ऊपर लेता गया और हमारी रूहानी ज़रूरियात का उसने कितना एहतमाम और इंतज़ाम किया। इसलिए जो सबसे पहली वही है वो भी रब की सिफत के साथ आई है, उसमें तो रुक रुक के गौर करने को जी चाहता है, इक़रा बिस्मि रब्बिक अल्लज़ी खलक, अपने रब के नाम से आप मेरे महबूब पढ़ना शुरू कर दीजिए, वो रब जिसने हर चीज को पैदा किया है। खलकल इंसान अमीन अलक, उसने इंसान को एक लोथड़े से पैदा किया है, इक़रा आप पढ़ते जाइए, व रब्बुकल अकरम और तेरा रब करम पे करम करता चला जाएगा। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यालम, तो उसके फौरन बाद अल्लाह ताला ने जो रूहानी जरूरियात रब पूरी करता है उसकी तरफ अल्लाह ताला ने उसलूब कलाम को फेर दिया है, जिसने कलम के जरिए से सिखाया है इंसान को, वो सिखाया है जो वो नहीं जानता था। एक और मकाम पे भी आपको रब की ये दोनों सिफतें सूरतुल आला में नजर आती हैं, सब बिस्म रब्बिकल आला, अपने रब की तस्वीर बयान कीजिए जो सबसे ऊंचा और बुलंद है, अल्लज़ी खलका जिसने पैदा किया, फसव्वा नोक पलक को संवारा, वल्लज़ी कद्दरा फिर उसके जाब्ते और कानून बनाए, फहदा फिर उसको गाइडलाइन भी दी कि ऐसे ऐसे करना है। ये सारी यहां तक जिस्मानी उसकी जरूरियात चल रही हैं, बच्चे को पैदा भी किया है उसे ये सिखाया भी है दूध कैसे मांगना है, बच्चे को पैदा भी किया है उसे इशारे भी सिखाए, बच्चे को पैदा किया है उसको मुस्कुराहट भी सिखाई, बच्चे को पैदा किया है उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोना बिलबिलाना भी सिखाया है, उसने एक शेर को, एक चीते को, एक चूंटी को, एक हाथी को, कायनात की एक एक चीज को पैदा किया, पैदा भी किया है, तरतीब भी दिया है, नोक पलक को संवारा भी है, उसको गाइडलाइन भी दी है, उसके जाब्ते भी बनाए हैं, खजूर की गुठली को उसने पैदा भी किया है उसके जाब्ते भी बनाए हैं, तेरे अंदर से क्या निकलना चाहिए, उसकी जिसामत क्या होना चाहिए, उसने पीक तक कैसे पहुंचना है, हर मरहले में उसकी जरूरत को कैसे पूरा होना है, पानी को कैसे उसने सींचना है, सूरज से उसने कैसे टेम्परेचर को लेना है, चांद से कैसे उसने लजूजत को लेना है, जमीन के सीने को चीर के उसने कैसे निकलना है, अल्लज़ी खलक़ा उसने पैदा भी किया, वल्लज़ी क़द्दरा फिर उसके ज़ाब्ते भी बनाए, फहदा उसने बताया कि कैसे तूने जमीन के सीने को चीर के उससे बाहर निकला, आता رَبُّنَ الَّذِي أَعْتَى كُلَّ شَيْءٍ خَلْقَهُ, हमारा रब वो है जिसने हर चीज को तख्लीक दी है, फिर हदा उसकी रहनुमाई भी की है कैसे करना है, वो रहनुमाई जहर सांप की रहनुमाई उसके लेवल की है, चींटी की रहनुमाई उसके लेवल की है, हाथी की रहनुमाई उसके लेवल की है, फरिश्तों की रहनुमाई उसके लेवल की है, इंसान की रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा इंतजाम किए हैं और वो रब है जिसने कुरान मजीद नाजिल किया है। यही वजह है कुरान नजूल की पहली वही रब से शुरू होती है और सब भी इसमें रब्बिकल आला में भी अल्लाह की तख्लीक के फौरन बाद कुरान का तस्करा आ जाता है, سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى, जिसने हर चीज को पैदा करके रहनुमाई की है, سنقرئك فلا تنسى, हम आपको ऐसा कुरान पढ़ाएंगे कि आप भूलेंगे नहीं। ये इंसानों की रहनुमाई के लिए आला तरीन इंतजाम है। और यहीं से एक बहुत बड़े इश्काल का इजाला होता है कि जब रब की तारीफ के अंदर यह चीज शामिल है कि वो पैदा करता है, वो तदरीज ऐसा ऐसा ऊपर लेके जाता है, हर मरहले की जरूरत को पूरा करता है, लेकिन यह हमारी कमजोरी है,
कि हम समझ नहीं रहे होते कि किस मरहले में हमारी ज़रूरत है क्या। तो रब तरबियत भी करता है, उसने जिस्मानी जरूरत को पूरा करना है और उसने तरबियत भी करनी है। और वो जो तरबियत है उसको न समझने की वजह से आज का इंसान बहुत दफा अपने रब का शिकवा करने लगता है। यह एक बहुत खूबसूरत एक अरब आलिम ने इबारत लिखी है, मैं अपने अंदाज में उसको आपके सामने रखना चाहता हूं। रब आपकी तरबियत करता है, कभी वो तरबियत ऐसे करता है कि आपको तकलीफ पहुंच रही है और उस तकलीफ के जरिए से वो असल में ये चाह रहा होता है कि आपके दिल में जो उसके अलावा औरों की मोहब्बत आई है और आप समझ रहे हैं कि वो सब कुछ हैं, वो बताना चाहता है वो कुछ नहीं है, सब कुछ तो मैं हूं। वो इब्राहिम का रब है, कभी वो इब्राहिम को ऊंचे मकाम पे पहुंचाने के लिए ऐसे भी तरबियत करता है कि उनसे कहते हैं अपने बेटे को ही ज़बह कर दो। और वो चूंकि समझ रहे होते हैं कि वो तो मेरा रब है, रब का हुक्म है, तो वो इसके लिए भी तैयार हो जाते हैं। वो रब है, मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम का रब है और सहाबा का रब है। वो जानता है कि मैंने इनकी मादी जरूरियात को पूरा करना है लेकिन इनकी रूहानी जरूरियात भी हैं, वो पूरी बाज़दफा नहीं होती, वो तकलीफ ही से पूरी होती हैं। आपका क्या ख्याल है, बिलाल जैसे अफराद, अबू बकर जैसे अफराद, उमर जैसे अफराद, तलहा जैसे अफराद, उस्मान जैसे अफराद, अशरम बशरा जैसे अफराद, अल्लाह के नबी जैसी हस्ती, क्या ये मक्की जिंदगी की 13 सालों तकलीफों के बगैर उस सांचे में डाल सकते थे अगर उनको वो तकलीफें ना पहुंची होती तो? हम ये समझते हैं कि रब का काम तो है वो हर वक्त एहसानी करे, वो एहसानी कर रहा होता है और उसमें भी उसका एहसानी होता है, लेकिन हम किस पहलू से वो एहसान कर रहे हैं उसको समझ नहीं पा रहे होते। माँ बाप जो परवरिश करने वाले हैं, क्या माँ बाप की परवरिश का ये मतलब होता है कि वो बच्चे की हर जायज और नाजायज जरूरत को पूरा कर दें? और क्या उनकी परवरिश का ये मतलब होता है, यानी छोटी सी दुनिया को समझने के लिए आप छोटी सी दुनिया में गौर करें, क्या माँ बाप की शफकत का ये मतलब होता है कि उनका बच्चा जहर का प्याला भी मांगे तो उसको वो भी दे दें, वो उनसे एक कत्ल करने वाला वक्त से पहले मोटरसाइकिल भी मांगे और उसको पता हो जाके एक्सीडेंट कर देगा तो वो भी उसको दे दें? नहीं, माँ बाप की तरबियत का मतलब यह होता है कि उन्होंने सिर्फ बच्चे की आसानी और सहूलत का ख्याल नहीं रखना है, उन्होंने ये भी देखना होता है मेरे बच्चे के लिए मुफीद क्या है, नुकसानदेह क्या है। वो बच्चे वो शिकवा करने लगता है, अम्मी तूने मुझे दिया नहीं, अब्बू तूने मुझे दिया नहीं, वो शिकवा करता है, तुमने मुझे रात के 12 बजे उठा दिया, तुमने मुझे किस स्कूल में दाखिल करवा दिया जिसमें इतना बड़ा मुझे बैग उठाना पड़ता है, ये मेरे ऊपर तकलीफ होती है, ये मुझे मशक्कत होती है। बाप समझता है इसके लिए मुफीद क्या है। तो लिखते हैं कि कभी कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदे, वो रब है, उसने तरबियत भी करनी है, आखिरत को भी उसने सामने रखा हुआ है कि मेरे बंदे की आखिरत के लिए क्या मुफीद है, दुनिया के लिए क्या मुफीद है। कभी कभी रब्बुल आलमीन ऐसी तरबियत करता है कि बंदे में सब्र और रजा के मानी पैदा करने के लिए उसके ऊपर वो आजमाइशें उतारता है कि इंसान बस कर उठता है। कभी वो ऐसे भी तरबियत करता है कि वो रिस्क जो इंसान चाह रहा होता है अल्लाह ताला उसको कतन करीब भी नहीं जाने देते ताकि उसको बताए कि इसी रिस्क के अंदर ही तो तेरी दुनिया भी तबाह हो सकती है, तेरी आखिरत भी तबाह हो सकती है। कभी वो उसको दे देता है उस वक्त पे जो उसके लिए बनता है, कभी वो ऐसी नेमत जिसके अंदर इंसान मगन होता है वो उससे वापस ले लेता है,
ताकि उसको बताया जाए कि ये नेमत एक दिन तो जानी ही है, उसके लिए भी तू तैयार रह कि तुझसे एक ना एक दिन ये नेमत छीननी ही है और ये फानी ही दुनिया है और असल नेमत जन्नतों की नेमत है। कभी कभी वो अपने दिल का इम्तिहान लेने के लिए, आपके दिल का जायजा लेने के लिए आपके ऊपर तकलीफें और मशक्कतें नाजिल करता है। कभी कभी वो ऐसी भी आजमाइश करता है कि इंसान के सारे वसाइल जवाब दे जाते हैं, वो थक जाता है, वो हार जाता है, मायूस होने के करीब पहुंच जाता है कि बस अब कुछ नहीं होगा। फिर अल्लाह वहां से मदद नजर करता है जहां से उसने सोचा भी नहीं होता, ताकि उसको यकीन हो जाए कि मदद सिर्फ अल्लाह की तरफ से आई है। कभी ऐसे भी होता है कि इखलास पैदा करने के लिए इंसान के दिल में अल्लाह ताला दुनिया की कोई चीज उससे ले लेता है और कभी लंबी आजमाइश में डालता है, और उस लंबी आजमाइश में उसके दिल में जो नरमी पैदा होती है, जो लजाजत पैदा होती है, जो अल्लाह के साथ ताल्लुक पैदा होता है, उसकी आंखों में जो आंसू निकलते हैं, वो जो अल्लाह के साथ मजबूत ताल्लुक बना लेता है, और उस लंबी तकलीफ के अंदर जो वो दुनिया की हकीकत को समझ आता है, और उस लंबी तकलीफ के अंदर जो ये समझ आता है कि दुनिया तो है ही आरजी, और उसका आखिरत की तरफ दिल लग जाता है, ये उसकी तरबियत ही हो रही होती है। कभी वो गुनाह पे फौरी सजा दे की तरबियत करता है ताकि ये तौबा कर जाए, और कभी इंसान जब ज्यादा ही जिद पे उतर आता है कि ये चीज लेनी ही लेनी है, तो अल्लाह ताला वो दे के तरबियत करता है, देने के फौरन बाद जब उसको नुकसान होता है तो कहता है ये मेरे चीज हाथ में मुफीद नहीं थी, इसलिए नहीं मिल रही थी। कभी वो अपने बंदों को अपनों से ज्यादा आजमाइशों में दो चार इंसानों के हालात दिखाकर भी तरबियत करता है, ताकि इंसान याद कर ले कि मैं अकेला ही नहीं हूँ, दुनिया में मुझसे ज्यादा तकलीफों वाले आजमाइशों वाले लोग भी मौजूद हैं। इस सारे मंजरनामे को एक तो उस वाक्य से आपको समझ आ गई होगी, सरसरी इशारा किया है कि जो रब की रुबूबियत को पूरी तरह से नहीं समझता है और पूरे तस्वीर के दूसरे रूह को भी सामने नहीं रखता है और सिर्फ मक्की दौर को देख रहा है, वो तो कहेगा बिलाल का रब कहां चला गया, और कहने वालों ने कहा भी तेरे रब ने तुझे छोड़ दिया है, वो तो मोहम्मद करीम अलैहि सलाम को ताइफ की वादियों में देख के पत्थर खा रहे हैं और लहू लुहान हो रहे हैं और पांव मुबारक जूती के अंदर हैं, चलना भी दोबर और मुश्किल है, रास्ता भी कोई सजाई नहीं देता है, वो तो नाके सकल वाला कहेगा मोहम्मद का रब कहां चला गया है। लेकिन उसने अभी अगला फेज तो देखा नहीं, अगली स्टेज तो देखी नहीं, अल्लाह ताला ने अपनी रुबूबियत का एक तस्करा सूरह अलबुरूज में किया है, और उस हदीस में भी रब का लफ्ज बार बार आता है, वस्समाई ज़ातिल बुरूज वल यौमिल मऊद, आसमान की कसम है, यौमे मऊद की कसम है, गवाही देने वाले की कसम है, जिस चीज पे गवाही हुई मुझे उसकी भी कसम है, कुतिला असहाबुल उखदूद, खाइयों वालों को शहीद कर दिया गया, अन्नार ज़ातिल वकूद, भड़कती हुई आग में डाल दिया गया, इज़हुम अलैहा कऊद, उन सबको आग लगा के उसके किनारे बिठा दिया गया, वहुम अला मा यफअलून बिल मुमिनीन शुहूद, और उन अहले ईमान को सजाएं देने के लिए वक्त के बादशाह और वक्त के जालिम तमाशा देखने लगे हैं। वमा नक़मु मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद,
वो उनको आग में डाल के उनसे सिर्फ इस चीज का बदला ले रहे थे कि उनका अल्लाह पर ईमान था, जो अल अजीज भी है, जो काबिले तारीफ भी है, जिसके पास जमीन व आसमान की बादशाहत है। इस वाक्य की तफसीलात सही मुस्लिम में आई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशाद फरमाते हैं, उसमें से एक शख्स की सिर्फ कहानी आई है सामने, जिससे पता चलता है कि रुबूबियत में उसकी रूहानी रुबूबियत का भी एक कुछ तकाजे होते हैं। आप इरशाद फरमाते हैं कि तुमसे पहले एक बादशाह था और उस दौर के बादशाह अपनी बादशाहत को लोगों की निगाहों में पुख्ता करने के लिए और उनको धोखा देने के लिए सात जादूगर भी रखते थे, और उसने एक माहिर जादूगर साथ रखा हुआ था। तो जादूगर बूढ़ा हुआ और उसने बादशाह से कहा कि मैं बूढ़ा हो रहा हूं, मेरे पास किसी बच्चे को भेज दो, मैं अपना जादू उसको सिखाऊं ताकि कल को वो तुम्हारे काम आए। बच्चा, उसने कहा बच्चा, तो जहीन था, बादशाह भी जादूगर भी, कि जैसे बच्चा सीख सकता है बड़ा वैसे नहीं सीख सकता। दीन के लिए भी सही बात है, बच्चे वक्फ करने चाहिए। तो बच्चा मुझे देते हैं, मैं उसे पूरा जादू सिखा दूंगा और कल को तेरे काम आएगा। एक बच्चे का इंतजाम किया गया, वो बच्चा उससे जादू सीखने लगा, और रास्ते के अंदर वो हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम के मानने वालों का दौर था, हजरत ईसा का एक सच्चा उम्मती राहिब कुटिया में हजरत ईसा की तालीमात के मुताबिक अल्लाह की इबादत करता था। तो बच्चे ने उसको देखा तो उससे भी सुनने लग गया, उसके पास बैठ गया। शिगिरत तो उसने जादूगर का बताया था बादशाह ने, मां बाप ने, लेकिन बच्चा राहिब में ज्यादा दिलचस्पी देने लगा। क्यों? फितरत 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 फितरत, जादू में शैतनत थी और उस राहिब के कलाम में अल्लाह की बातें थी, अल्लाह की पहचान थी उस दौर के मुताबिक, उस दौर के पैगंबर की तालीमात के मुताबिक, तो बच्चा उसमें ज्यादा दिलचस्पी लेने लगा। जब भी वो जादूगर के पास जाता तो रास्ते में राहिब के पास बैठता, लेट हो जाता जादूगर उसको मारता। तो उसने राहिब से कहा मुझे बहुत मारता है, मैं आपके पास बैठ के लेट हो जाता हूं। उसने कहा तुम कह दिया करो घर से लेट हो गया तो, और जब घर वाले वापसी पे तुम मेरे पास बैठते हो घर से लेट हो जाते हो तो कह दिया करो जादूगर से लेट हो गया था। झूठ बोलने की इजाजत तो नहीं है, लेकिन ये एक फिक्री जंग हो रही थी, हक व बातिल का मारे का था। तो जंग में बाज दफा खास हालात के अंदर ईमान बचाने के लिए इसकी इजाजत मौजूद थी। तो इसी असना में एक दिन रास्ते में लोग सारे खड़े हुए हैं और कोई खतरनाक सी चीज है रास्ते के अंदर, दाबा अजीमा, बहुत हैवी दो कामत कोई चीज थी रास्ते के अंदर, अल्लाह आलम वो क्या चीज थी, कोई सांप हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है, कोई चीज थी। रास्ते बंद हैं, अल्टरनेट रास्ता भी कोई नहीं है और लोग परेशान हैं कि ना इस चीज का हम मुकाबला कर सकते हैं, ना हम आगे पीछे जा सकते हैं। तो नौजवान अब सीखते सीखते जवानी की उम्र के करीब पहुंच चुका होगा, 13 साल 14 साल के लगभग उम्र हो चुकी होगी। उसने कहा आज मैं देखता हूं जादूगर का इल्म मेरे काम आता है या राहिब का इल्म मेरे काम आता है। उसने एक पत्थर उठाया, कहा ऐ अल्लाह अगर राहिब का इल्म, उस दरवेश का इल्म, जनाब ईसा के मानने वाले का इल्म अगर तुझे ज्यादा प्यारा लगता है, तो उस इल्म के मुताबिक ये पत्थर
कुछ पढ़ा होगा या दुआ कर दी होगी, दुआ करके मैं पत्थर फेंक रहा हूं और मेरे इस पत्थर से इस दो कामन चीज को मार दे ताकि लोगों का रास्ता खुल जाए और लोग जा सके। वो मर गई चीज। राहिब के पास आया, उसने कहा आज ऐसे हुआ है। उसने कहा बेटे आज तेरी जुबान में, तेरे यकीन में, तेरे इल्म में वो कैफियत आ गई है कि तू मुझसे भी अफजल हो गया, मुझसे बेहतर हो गया। लेकिन बेटे तेरे ऊपर अब आजमाइशें आएंगी, अब तेरे ऊपर आजमाइशें आएंगी। अच्छा, हम ये कहते हैं ना कि हम दीन की तरफ आ जाएं, मैं इतने अस्कार भी करता हूं, मैं इतनी नमाजें भी पढ़ता हूं, मेरे ऊपर फिर भी आजमाइश आती है। तो जरूरी नहीं है कि आजमाइश हमेशा बुरे बंदे पर ही आती है, नेक लोगों पर ज्यादा आती है। और ये जरूरी नहीं है कि नेमतें सिर्फ नेकों को ही मिलती हैं, बहुत दफा काफरों को अल्लाह ज्यादा नेमतें देते हैं। और अल्लाह ने कहा है कि अगर ये डरना होता ना कि सारे लोग ही मुनकर हो जाएंगे तो हम तो काफरों के घरों की सीढ़ियां और छतें भी सोने चांदी की बना देते। तो अल्लाह ताला ने उस बच्चे को अपना इतना करीबी कर लिया कि मादरजात अंधा, फुल बहरी का मरीज, दम करता, शिफायाब हो जाता, मशहूर हो गया, हत्ता कि उसकी शोहरत बादशाह तक पहुंच गई, बादशाह के वजीर तक पहुंची। तो बादशाह का वजीर समझदार था लेकिन नबीना था। तो उसने कहा कि इसके दम से मादरजात अंधे भी बीना हो जाते हैं तो मैं भी इसके पास जाता। उसके पास गया तो उसने सबसे पहले उसको तबलीग की, शिका देखो वजीर साहब, मैं किसी को शिफा नहीं देता, अल्लाह देता, मैं किसी को शिफा नहीं देता, अल्लाह देता है और अल्लाह तुझे भी शिफा दे देगा, लेकिन तब देगा जब तू पहले अल्लाह पे ईमान तो ला। तू अल्लाह पे ईमान लेके आ, तू उससे दुआ कर तो अल्लाह तुझे शिफा दे देगा। वो पहले तो वक्त के बादशाह को ही रब समझता था, अब वो अल्लाह पे ईमान लाया, उसने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ताला ने उसको शिफा दे दी। उसके बाद वो बादशाह के पास वापस गया, बादशाह ने पूछा तो तू नबीना होता था, तू देखने कैसे लग गया? उसने कहा मेरे रब ने मुझे आंखें दे दी, मेरे रब ने मुझे शिफा दे दी। अच्छा, तू मेरे अलावा किसी को रब मानने लग गया? उसने कहा हाँ, वही तो असल रब है, मेरा भी रब है, तेरा भी रब है, रब मेरा भी रब है, तेरा भी रब है। और रब की वजाहत के लिए वाक्य है पूरा, इसमें बहुत कुछ समझ आए। वो मेरा भी रब है, तेरा भी रब है। तो उसको सजाएं देने लगा, बताओ असल वाक्य क्या हुआ है, किसके पास गए थे, किसने तुम्हें ये बातें सिखाई हैं? पूरी सल्तनत का निजाम तो और सिस्टम के ऊपर चल रहा है, ये और बातें कर रहे हैं, इतनी जिंदगी से मेरे पास है, इसने कहीं से सीखा है, तो बताओ किसने तुझे सिखाया है? इतनी उसको सजाएं दी, इतनी सजाएं दी, उसने मजबूर होकर बता दिया मुझे उस बच्चे ने, नौजवान ने सिखाया है। नौजवान को लेके आओ, बादशाह के सामने से पेश किया गया। उसने कहा बेटे तो इतना बड़ा जादूगर हो गया है, मैंने तुझे जादूगर के पास भेजा था और बच्चा भी हुआ जिसको बादशाह ने खुद भेजा हुआ था, तो तू इतना बड़ा जादूगर हो गया है कि तेरे जादू से
अंधे मादरजात फुलबेरी के मरीज वो भी ठीक होने लगे हैं, ये भी करने लग गए हो, ये भी करने लग गए हो, ये भी करने लग गए, इतने जातों में तुम एक्सपर्ट हो गए हो। उसने कहा बादशाह सलामत, मैं नहीं किसी को शिफा देता, मैं कुछ नहीं करता, अल्लाह करता है। उसने उसको सजा देना शुरू कर दी। उसका तुझे ये किसने सिखाया है? उसने कहा मुझे वो बुजुर्ग हैं, अल्लाह को मानने वाले राहिब दरवेश कुटिया वाले, उन्होंने सिखाया, तो उसको लेके आओ। उसको लाया गया, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसने उसको सजा दी और कहा कि मेरी सल्तनत में ये काम ना करो, मेरे अलावा कोई रब नहीं। उसका नहीं, मैं तो उसी को रब मानता हूं। अल्लाहु अकबर कबीरा, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसने कहा आरी लेके आओ। आरी ले आए, यहां रखी सर के बीच में, यहां जहां से मांग निकालते हैं, तो यहां से शुरू करो और इसको चीरते जाओ, दो टुकड़े कर दो। रब्बे करीम तो सब कुछ देख रहे थे। वो तो पूरी जिंदगी अल्लाह अल्लाह करता था। हमारे ईमान इतने कमजोर है, हम छोटी सी आजमाइशों में परेशान हो जाते। मुसलमानों का रब कहां चला गया? और बाज़ मुल्हिदीन और जालिम लोग फिलिस्तीन के बच्चों से हमदर्दी करने की बजाय इस मौके को भी इलाहाद के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो तुम्हारा रब कहां चला गया? और रब है रब, उसने सिर्फ दुनिया ही ठीक नहीं करनी, उसने अपने महबूब बंदों की आखिरत का भी इंतजाम करना है, और वो जानता है कि वो कैसे बेहतर होगा। तो ये सब कुछ बच्चे के सामने हो रहा है और वजीर के सामने हो रहा है। उसने अपने वजीर से कहा देख लिया, देख लिया ना? उसने कहा हाँ देख लिया, बाज आ जाओ। नहीं, वो रब। उसने उसको ही बुलाया और कहा इसके सर के दरमियान में भी आरी रखो और उसके जिस्म को चीर दो। यहां पे यह हदीस याद आ रही है हजरत खब्बाब रजी अल्लाह ताला। हम इंसान हैं, हम तो हैं ही, सहाबा भी परेशान हो गए थे, सहाबा भी परेशान हो गए थे। मुशरिकीन मक्का वो सजाएं देते थे कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते, बोरी में बांध देते, धुआं देते, संग्रेजों पे लटा देते, सीने पे पत्थर रख देते, गले में रस्सा बांध देते और बाश और हुंडे को कहते खेचो इसको। तो जब ये तकलीफें बढ़ गईं, नबी अलैहिस्सलाम खाना काबा के साए में बैठे थे, सहाबा आए, अल्लाह के नबी बहुत हो गया, अब दुआ कर दे, हमारे लिए दुआ कर दे, अल्लाह मदद कर दे। आप क्यों नहीं दुआ करते? आप क्यों नहीं मदद मांग रहे हमारे लिए? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमसे पहले तो वो लोग भी होते थे जिनके लिए गड़ा खोद दिया जाता था और उसके अंदर उनको खड़ा किया जाता था, फिर आरी लाई जाती थी, फिर उनके सर पर रखा जाता था, फिर उनको चीर के दो टुकड़े कर दिया जाता था और वो फिर भी अपने दीन पे कायम रहते थे। तुम क्यों परेशान हो गए हो? फिर आपने अगला फेज दिखाया, वो रब है, वो रब है,
वल्लाहि लयुतिम्मन्नल्लाहु हाज़ल अम्रा, मुझे अल्लाह की कसम है इस दीन ने पूरा होके रहना है, और एक दिन वो भी आना है कि मेरे उम्मती सना से लेके हजर मौत तक एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक जाएंगे। आज तुम अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते हो, मेरे दीन के मानने वाले एक इलाके से दूसरे इलाके तक जाएंगे, और अमन ऐसा होगा कि पूरे रास्ते में उनको अल्लाह के अलावा किसी का कोई खौफ नहीं होगा। लेकिन तुम जल्दी घबरा गए हो, तुम जल्दी घबरा गए हो। इसे ही बुखारी की हदीस है। तो चलते चलते उस बच्चे की बारी आई, बच्चे को लाया गया, उससे उसने कहा अपने दीन से वापस आ जाओ। उसका ये नहीं हो सकता। तो अब बच्चे की दफा उसने ये काम नहीं किया, वजीर बड़ा था उसको सजा दे दी, राहिब दरवेश था उसको सजा दे दी, बच्चे की दफा क्यों नहीं किया? पब्लिक का प्रेशर था, उसकी शोहरत हो चुकी थी, हजारों लोग उसके हाथों से शिफायाब हो चुके थे। उसको भी सजा देता तो उसकी सल्तनत को खतरा होता। तो उसने कहा इस बच्चे को तुम ले जाओ, अपने सरकारी नुमाइंदों से हरकारों से कहा इसको तुम ले जाओ दूर कहीं, जहां कोई देखे ही ना, पहाड़ की चोटी पे। और पहाड़ की चोटी पे जब तुम पहुंच जाओ फिर इससे कहना वापस आ जाओ, बादशाह के पास तुम्हें ले जाते हैं। मान जाए तो ठीक है, ना मानो तो चोटी के ऊपर से इसको धक्का दे देना। चोटी पे ले गए तो जब चोटी पे पहुंचे उसका या अल्लाह, बहुत खूबसूरत दुआ है ये दुआ याद कर ले, बहुत प्यारी दुआ है। अल्फाज इतने हैं ये उसी की जुबान से निकल सकते हैं जो रब को रब सही माना में मानता है। उसने कोई खास नहीं कहा ऐसे कर दे ऐसे कर दे ऐसे कर दे, अल्लाहुम्म फिनीहिम बिमा शिता, या अल्लाह जैसे तुझे पसंद है ना उस तरीके से मुझे इनसे बचा ले, जो तरीका तुझे पसंद है, जैसे तू चाहता है मुझे बचा ले वैसे बचा ले जैसे तू चाहता है। अल्लाहुम्म फिनीहिम बिमा शेख, दुश्मन से बचने के लिए, हिफाजत के लिए वो ये दुआ करते हैं, अल्लाहुम्म फिनीहिम बिमा शेख, या अल्लाह जैसे तू चाहते है ना तू मुझे इनसे बचा ले। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो वहां खड़े हुए थे, पहाड़ कांपने लगा, ऐसा कांपा कि वो सारे गिर गए और ये ठीक रहा और बादशाह के पास वापस आ गया। तो यहां जहन में ये सवाल पैदा होता है, इसको तो भाग जाना चाहिए था, इसको पता भी था अब क्या होगा, तो ये भागा नहीं, वो बादशाह के पास वापस आ गया क्योंकि उसे पता था रब मुझसे क्या काम लेना चाहता है, और उसे अपनी जात से ज्यादा अपने रब का पैगाम और रब के दीन से ज्यादा प्यार था। उसके जहन में अपनी एक प्लानिंग, अपना एक मंसूबा था। वो बादशाह के पास वापस आ जाता है, वापस आता है तो बादशाह उससे कहता है तू वापस आ गए, तेरे साथी कहाँ गए? उसका अल्लाह ने मुझे उनसे बचा लिया और रब ने बचा लिया। तो उसने और अपने सरकारी पुलिस वाले या जो भी उसके थे हरकारे वो तैयार किए, उन्होंने कहा कि तुम इसको कश्ती में ले जाओ, और कश्ती में बिठा के बिल्कुल जब समंदर के बीच में पहुंच जाओ तो बीच में पहुंच के फिर इससे कहना बाज आ जाओ, बाज आ जाए तो ठीक है, ना आए तो समंदर में फेंक देना। उसने फिर वही कहा अल्लाहुम्म अक्फिनीहिम बिमा शेता, या अल्लाह इनसे भी तू बचा ले जैसे तू चाहता है। तो वो हचकोले खाने लगी और वो सारे डूब गए। वो बादशाह के पास फिर वापस आ गया, उसने फिर पूछा, उसने बताया कि अल्लाह ने मुझे बचा लिया है।
ला इलाहा इल्लल्लाह। और उसने कहा, बादशाह तुम जो मर्जी कर लो, तुम मुझे नहीं मार सकते। मुझे मारने का एक ही तरीका है। ये कैसा दीन का दाई था जो अपनी जान देना चाहता था कि अल्लाह का पैगाम पहुंच जाए, रब का दीन लोगों तक पहुंच जाए। कहा वो क्या है? कहा सारी पब्लिक को इकट्ठा करो, सबको इकट्ठा करो मैदान में, और सबके सामने मुझे सूली पे लटकाओ। लेकिन सूली पे लटकाने के बाद एक कमान लो, उसके अंदर तीर डालो और उसका निशाना मेरा लेके उसको चलाओ, लेकिन चलाते हुए वो कहो जो मैं कहता हूं। अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, बिस्मिल्लाही रब्बी हाज़ल गुलाम, जो इस बच्चे का रब है उसके नाम पे मैं तीर चला रहा हूं। ये कहना है, जो इस बच्चे का रब है उसके नाम पे मैं तीर चला रहा हूं, ये कहना है। क्या ज़हीन था वो बच्चा। पूरी पब्लिक को इकट्ठा करो, इकट्ठा करके सबके सामने मुझे लटकाओ, फिर तुम निशाना लगाओ, और तीर पे निशाना लगाते हुए बादशाह की अकल पे पर्दे पड़े हुए हैं कि क्या होने वाला है। वो रब है, उसे पता है कैसे क्या करना है। फिर तुमने कहना है जो इस बच्चे का रब है उसके नाम पे मैं तीर चला रहा हूं। चलाओगे, जैसे ही तुम ऐसे करोगे मैं खत्म हो जाऊंगा, फिर तुम करना जो करते ना। अब सारी पब्लिक इकट्ठी थी, और बादशाह ने तो पूरी जिंदगी अपने अलावा कभी किसी को रब कहा ही नहीं था, और पूरी पब्लिक के सामने खुद बादशाह ने जब कहा इस बच्चे के रब के नाम पे मैं तीर चला रहा हूं, तो वही हुआ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता था, कि सारे के सारे लोग कहने लगे रब तो फिर वो ही है, ये तो झूठा है, रब तो फिर वही है जिसका बादशाह भी नाम ले रहा है, रब तो वही है। तो जब सब लोगों ने अल्लाह को मान लिया, तो उस वक्त फिर बादशाह ने ये खंदकें खुदवाई और पब्लिक को उन पे बिठा दिया और अंदर आग लगा दी और उनको एक एक करके अंदर फेंकता चला गया। और उस सस्ना में एक औरत भी थी, उसका एक बच्चा भी था। जब उसको फेंकने लगा तो उस बच्चे ने कहा था, माँ हिम्मत ना हारना, हम अल्लाह के दीन पे हैं और हक पे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो रब के मफहूम में बहुत वुसअत है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह हमें अपनी रुबूबियत पे कामिल ईमान नसीब फरमाए, मुकम्मल ईमान नसीब फरमाए। जो ये प्यारा नाम है अल्लाह ताला का और रब, यही वजह है कि जितनी भी अक्सर दुआएं हैं अंबियाए किराम ने जो दुआएं की हैं, औलिया ने दुआएं की हैं, सालिहीन ने दुआएं की, जनाब आदम ने दुआ की है, जनाब नूह ने दुआ की, जनाब इब्राहिम ने दुआ की, अल्लाह के प्यारे नबी ने दुआ की, तो उन सब दुआओं में से अक्सर दुआओं का आगाज रब के लफ्ज से होता है। रब्बना ज़लमना अन्फुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना वज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन वज़अलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आख़िरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। तो इस रुबियत का सबसे पहला और बुनियादी तकाजा यही है अल्लाह ताला के इस नाम का, कि हम उसके बंदे बन के रहें और उससे कह दें कि अल्लाह हमारी जिंदगियां तेरे लिए हैं। और ये तकाजा भी कुरान में आया, कुल इन्ना सलाती, अब कह दीजिए
मेरी नमाज, व नुसुकी मेरी इबादत, व महयाया मेरा मरना, व ममाती मेरा जीना, लिल्लाही अल्लाह के लिए, कौन अल्लाह, रब्बिल आलमीन, जो सब जहानों का रब है, जो सब जहानों का रब है। और इसका दूसरा तकाजा यह है कि हम रब्बानी हो जाएं, यानी रब वाले हो जाएं, लोगों को रब की तरफ बुलाने वाले हो जाएं। वलाकिन कूनू रब्बानीयीन, इस रूबियत का और लफ्ज रब का जो हमारे हवाले से एक तकाजा बनता है वो ये भी है कि अल्लाह के अलावा किसी और को रब ना बनाएं। और अल्लाह के अलावा किसी और को रब बनाने का एक मतलब ये भी है कि कानून साजी का इख्तियार अल्लाह की मुखालफत में किसी को ना दिया जाए, वो सिर्फ अल्लाह ही का इख्तियार है। इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, जनाब अदी के सामने जब यह आयत पढ़ी गई कि इन लोगों ने अल्लाह के अलावा और रब बना लिए थे, तो ईसाई थे, कहने लगे हमने तो कोई रब नहीं बनाया था। तो अल्लाह के नबी इस्लाम ने कहा, क्या ये नहीं होता था कि अल्लाह ने जिस चीज को हलाल किया है तुम्हारे पीर और बुजुर्ग उसको हराम कर देते, तुम कहते थे हराम है, तो यही रब बनाना है। तो अल्लाह के अलावा कोई और रब नहीं है, और रब के नाम से बहुत ज्यादा हमें दुआएं करनी चाहिए। ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامننا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار। हे हमारे रब, हमने एक बुलाने वाले को सुना तेरी तरफ बुलाता था, हम ईमान ले आए, तो हमें माफ़ फरमा दे, हमारी गलतियां मिटा दे और हमें नेक लोगों के साथ वफात दे दे। आखिरी एक दुआ ये भी सुन लीजिए, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الامين وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا رب العالمين।